देखिए ये गीजर है और गीजर का किस तरीके से पूरा हुलिया चेंज हो चुका है। और इधर आपको थर्मोस्टेट दिखेगा और हीटिंग कॉइल वगैरह दिखेगा। अभी कनेक्शन कर रहे हैं इसका। देखिए ये है, इसे पानी इन और आउट होता है। टैंक से ठंडा पानी आता है और गर्म होता है। पूरा ये इसका सिस्टम है। और इधर आपका ये इसका कैबिनेट हो गया टैंक।